क्या आप अपनी 3 से 4 मेंबर्स की फैमिली के लिए एक स्मार्ट और पावरफुल रेफ्रिजरेटर ढूंढ रहे हैं? सैमसंग का यह 301 लीटर्स कैपेसिटी वाला शानदार अप्लायंस आपकी सभी स्टोरेज नीड्स का परफेक्ट सोल्यूशन है। आइए इसके प्रीमियम डिजाइन और एडवांस्ड कूलिंग फीचर्स के बारे में डिटेल में जानते हैं। फीचर्स की बात करने से पहले अगर आप इसको खरीदना चाहते हैं तो आप डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक से खरीद सकते हैं या फर्स्ट कमेंट में दिए हुए लिंक से भी खरीद सकते हैं। यहाँ पर आपको सबसे सस्ते रेट में भी मिलेगा। प्रीमियम लक्स ब्लैक डिजाइन एंड डिजिटल इन्वर्टर। ये डबल डोर रेफ्रिजरेटर बेहद आकर्षक लक्स ब्लैक कलर और सॉलिड पैटर्न के साथ आता है, जो आपके किचन को एक मॉडर्न और स्लीक लुक देता है। इसके बेहतरीन डिजाइन के साथ साथ इसमें एडवांस डिजिटल इन्वर्टर कंप्रेसर मौजूद है। ये कंप्रेसर 50% तक कम पावर कंज्यूम करता है और बिल्कुल लो नॉइज पर काम करता है। 10 साल की लंबी वारंटी के साथ यह आपको बेहतरीन एनर्जी एफिशिएंसी और लॉन्ग लास्टिंग परफॉर्मेंस की पूरी सेफ्टी और गारंटी देता है। स्मार्ट 5-in-1 कन्वर्टेबल एंड ट्विन कूलिंग प्लस। आपकी फ्लेक्सिबल स्टोरेज नीड्स को पूरा करने के लिए इसमें शानदार कन्वर्टेबल 5-in-1 टेक्नोलॉजी दी गई है। आप इसे आसानी से नॉर्मल, एक्स्ट्रा फ्रिज, सीजनल, वेकेशन या होम अलोन मोड में बदल सकते हैं। दरवाजे पर मौजूद डिजिटल डिस्प्ले से इसे कंट्रोल करना बेहद आसान है। साथ ही इसकी एडवांस्ड ट्विन कूलिंग प्लस टेक्नोलॉजी फ्रिज और फ्रीजर दोनों में अलग अलग एयर फ्लो मेंटेन करती है, जिससे खाने की नमी बरकरार रहती है और स्मेल आपस में मिक्स नहीं होती। मैसिव कैपेसिटी एंड मल्टी फ्लो कूलिंग। दरवाजा खोलने पर आपको 301 लीटर्स का विशाल स्पेस मिलता है, जो 3 से 4 मेंबर्स की फैमिली के लिए एकदम परफेक्ट है। इसके अंदर बहुत ही मजबूत टॉफिन्ड ग्लास शेल्व्स दी गई हैं, जो आपके घर के भारी बर्तन और कंटेनर्स आसानी से उठा सकती है। बेहतर फ्रेशनेस के लिए इसमें मल्टी फ्लो कूलिंग सिस्टम मौजूद है, जो हर शेल्फ तक ठंडी हवा पहुंचाता है। अंदर की ब्राइट LED लाइट से रात के समय भी सामान ढूंढना आसान होता है। लॉन्ग लास्टिंग फ्रेशनेस एंड डीप डोर गार्ड। आपकी ताज़ा सब्जियों और फलों को एकदम हेल्दी रखने के लिए नीचे एक बड़ा वेज बॉक्स दिया गया है, जो 15 दिनों तक बेहतरीन फ्रेशनेस मेंटेन करता है। इसके अलावा दरवाजे पर खास डीप डोर गार्ड मौजूद है, जहां आप अपनी 2 लीटर्स की टॉल वाटर बॉटल्स और कोल्ड ड्रिंक्स के बड़े कार्टन्स बिल्कुल सेफली स्टोर कर सकते हैं। बर्फ जमाने के लिए इसमें एक मूवेबल आइस मेकर भी मिलता है, जिसे आप अपनी जरूरत के हिसाब से कहीं भी रख सकते हैं। अगर आप इसको खरीदना चाहते हैं तो आप डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक से खरीद सकते हैं या फर्स्ट कमेंट में दिए हुए लिंक से भी खरीद सकते हैं। यहाँ पर आपको सबसे सस्ते रेट में भी मिलेगा। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन करें। थैंक यू।